ये एक एंटीहिस्टामाइन है जो एलर्जी की अलामात जैसे कि खारिश, छींक, नाक बहना, खांसी, पानी भरी आंखों को दूर करने के लिए इस्तेमाल होती है। Cough syrup is indicated for the relief of troublesome bouts of coughing, especially coughs that disturb sleep and cause pain. खांसी का शरबत खांसी के परेशान कुन दौरों से निजात के लिए इशारा किया जाता है, खास तौर पर खांसी जो नींद में खलल डालती है और दर्द का सबब बनती है। Cough syrup contains ivy leaf extract that relieves cough and congestion. It relieves cough naturally and makes breathing easy. कोफरब खांसी का शरबत कोफरब में आइवी लीफ का अरक होता है जो खांसी और भीड़ को दूर करता है। यह कुदरती तौर पर खांसी को दूर करता है और सांस लेने को आसान बनाता है। Acts as a bronchodilator, cough suppressant, expectorant and agent. Relieves chest congestion, it soothes the mucous membrane of bronchial walls and restores normal breathing. एक ब्रोंकोडिलेटर खांसी को दबाने वाला, एक्सेपिक्टोरेंट, म्यूकोलिटिक और स्पास्मोलाइटिक एजेंट के तौर पर काम करता है। सीने की भीड़ को दूर करता है, ब्रांकियल की दीवारों की बलगम की झिल्ली को सुकून देता है और सांस की मामूल को बहाल करता है।